Hello students, welcome to the 8th class on current affairs. In this class I will be dealing with prevention of children against Sexual Offences Act 2012. Now this was the law that was made by the government, that is Prevention of Children Against Sexual Offences Act in 2012 mein ye kanoon bana tha, but uske baad mein bahut sara cases samne aaya bachon ko leke unke sath sexual offences hote the. Us cheez ko madde nazar rakhte hue sarkar ne abhi ek proposal diya hai ki is law ke under kuch na kuch badlav aane chahiye, ताकि जो हमारा लॉ है इट शुड बिकम मोर स्ट्रिक्ट विद रिस्पेक्ट टू द पीपल हु आर इंडल्जिंग इन सेक्सुअल ऑफेंसेस विद चिल्ड्रन. दे जनरली कॉल्ड एज पीडोफाइल्स. तो ज्यादा पीडोफाइल क्राइम ना हो तो उसको लेके अभी अमेंडमेंट किया जा रहा है. नाउ व्हेन इट कम्स टू, इसमें दो चीजें डिस्कस करेंगे. पहला चीज तो ये डिस्कस करेंगे क्या स्ट्रिक्ट लॉ होने से हम क्राइम को रोक पाते हैं या नहीं रोक पाते हैं. Secondly, we will be talking about what amendments has been proposed by the government. Now, if you want to read the content about this specific topic, you can visit brainias.com and in that you can click on Current Affairs 2020. You will get the entire proposed changes in the bill. Amendment kya kya hona hai. See, first of all, I will be discussing the main aspect that can a strict law help to curtail, help to stop, help to dissuade such kind of crime or not. क्या एक सख्त कानून इस तरह के crimes को रोक पाता है या नहीं रोक पाता है. See, world over, what we are witnessing is that the strict laws, they are more being used as a political tool. They are more being used in order to convey to the society that the government is serious about these things. सरकार क्या करती है, बच्चों के साथ कोई भी रेप करेगा, बच्चों के साथ कोई भी सेक्सुअल ऑफेंस होगा, अगर छोटी बच्ची के साथ रेप होगा, छोटे लड़के के साथ रेप होगा, इस लॉ में प्रपोज किया है उसको डेथ पेनल्टी मिल जाएगा. बट क्या डेथ पेनल्टी मिलने से बाकी लोगों को मन में डर जाता है कि नहीं जाता है? सी, व्हेन इट कम्स टू डेथ पेनल्टी, इस तरह के क्राइम में ज्यादातर जो लोग इन्वॉल्व रहते हैं वो नॉन इन्वॉल्व रहते हैं, घर वाले लोग होते हैं जो इन्वॉल्व रहते हैं सेक्सुअल ऑफेंसेस में. अगर हम इसकी सजा को और स्ट्रिक्ट करते जाएंगे तो इसका जो रिपोर्टिंग है वो प्रॉपर रिपोर्टिंग नहीं हो पाता है, अंडर रिपोर्टिंग रहता है. सो व्हेन इट कम्स टू मेकिंग स्ट्रिक्ट लॉज, स्ट्रिक्ट लॉज कैन नॉट अश्योर eradication of crime. Now this is something that has been suggested by the Law Commission also in its report. This is something that has been suggested in by the Supreme Court also. This is something that we have also analyzed through NCRB data, National Crime Record Bureau ka data bhi hume ye batata hai. Law Commission ka report bhi hume ye batata hai. So how we can curtail such kind of crimes. Now curtailing such crimes lies in changing the social ethos and the psychological ethos of the people. We need to actually alter the morals, the ethics and the values of the overall society. So that is something that will play a big role in eradicating such kind of crime. Making laws strict usually results in underreporting. And another thing that we can do is we need to basically hame badlav kahan pe leke aana hai, criminal justice system mein. Lagbhag 50,000 cases hain Hindustan mein jo report hote hain har saal sexual offences ko leke, bachcho ko leke. In 50,000 cases mein aap dekhiye jo conviction rate hai, jin logon ko saza ho pati hai, wo sirf 18-19% hi hain. Dekhiye 50,000 cases mein sirf
18-19% केसेस में लोगों को सजा हो पाती, बाकी लोग फ्री छूट जाते हैं, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम जो क्राइम है वो नोन क्राइम करता है. नाउ सेकेंडली, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज एक इसमें और है, दैट इज केसेस का पेंडेंसी बहुत ज्यादा है. अभी भी हमें ज्यादा नंबर ऑफ जजेस चाहिए, हमें स्पेशल कोर्ट्स को एस्टेब्लिश करना पड़ेगा. सुप्रीम कोर्ट ने भी सेंटर को कहा था, यूनियन गवर्नमेंट को कहा था, जिस जिले में 100 से ज्यादा इस तरह के सेक्सुअल ऑफेंसेस के केसेस पेंडिंग पड़े हैं, वहां पे एक स्पेशल कोर्ट स्थापित की जानी चाहिए उस जिले में, ताकि इन सारे केसेस का जल्दी से जल्दी पेंडेंसी खत्म हो. जिन लोगों के ऊपर इल्जाम लगे हैं वो इल्जाम प्रूव हो जल्दी से जल्दी और उनको सजा हो जाए, कन्विक्शन हो जाए. सो अगर हम चाहते हैं, इफ वी वॉन्ट टू स्टॉप the sexual offenses against the children, we need to alter our criminal justice system, we need to enhance the ethos, the values, the morals of the society. tabhi hum isko kar payenge, sirf saza badhane se ye nahi ho payega. but abhi hum iska dusra aspect discuss karenge, factual aspect, wo aapko website pe bhi mil jayega. thoda sa main discuss kar raha hu yahan pe. सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसने क्या किया है, प्रिवेंशन ऑफ चिल्ड्रन अगेंस्ट सेक्सुअल ऑफेंसेस एक्ट अमेंडमेंट जो बिल आ रहा है उसमें क्या क्या चेंज लेके आया, क्या क्या शोध किया है उसमें. सबसे पहला जो चेंज है, सेक्सुअल ऑफेंसेस को बहुत अच्छे से डिफाइन कर दिया है, बहुत तरह के सेक्सुअल ऑफेंसेस को डिफाइन कर दिया है, एंड ये लॉ को जेंडर न्यूट्रल कर दिया है. देखिए 2008 में एक निर्भया एपिसोड हुआ था दिल्ली में, निर्भया कांड हुआ था जिसको आप कह सकते हैं. उसमें एक लड़की का रेप हुआ था, 3-4 लड़कों ने उसका रेप कर दिया था, निर्भया नाम था उसका, ठीक है. एंड जब उसका रेप हुआ उसके बाद में एक लॉ बना, वर्मा कमेटी आई कि क्रिमिनल अमेंडमेंट एक्ट, वो एक कानून बना. उस कानून में एक चीज प्रावधान आया, उस प्रावधान क्या था कि अगर किसी भी छोटी बच्ची के साथ रेप होता है, माइनर गर्ल के साथ रेप करता है कोई, तो उसको डेथ पेनल्टी मिलेगा. तो ये एक जेंडर बायस्ड लॉ था, सिर्फ लड़कियों के साथ रेप को ये चीज देख रहा था. ये लड़कों के साथ कुछ एपिसोड जो होते हैं जिसको सोडोमी टाइप ऑफ ऑफेंसेस हैं, या उनके सेक्सुअल पार्ट्स को हर्ट कर दिया जाता है, या कोई और एग्रावेटेड सेक्सुअल ऑफेंस उनके साथ किया जाता है, तो उस तरह के ऑफेंस को लेके हमारे पास लॉ नहीं था, तो इसको बदलाव कर दिया गया है. नाउ अगर माइनर गर्ल के साथ, माइनर बॉय के साथ कोई भी रेप का एपिसोड आता है तो उनको डेथ पेनल्टी मिलेगा. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो इसमें अमेंडमेंट में लेके आए हैं, पोर्नोग्राफिक कंटेंट अगर किसी के पास मिलेगा जिसमें बच्चे इन्वॉल्व हैं तो उसके लिए भी आपको सजा मिलेगी. एंड अगर कोई बच्चे को पोर्नोग्राफी पर्पस में यूज कर रहा है फॉर सम कमर्शियल पर्पस, इन दैट केस ऑल्सो इट हैज बीन मेड अ क्रिमिनल ऑफेंस. So this was all for this class. In case you have any sort of doubt, you can contact my team at 84594-0000. Bye-bye. Take care. Have a nice, nice day.